नमस्कार दोस्तों, सभी दर्शकों का हमारा फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। और आज हमारे पास एक छोटा सा एम्पलीफायर आया है जो कि इसमें 4044 का आईसी लगी हुई है। तो आज इसकी रिपेयरिंग करना हम सब सीखेंगे। इससे पहले हमारी छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को अंत तक देखिए, अच्छी लगे तो ही चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए। तो सबसे पहले इस तरह की जो एम्पलीफायर होती है रिपेयर करना बहुत ही कठिन होता है, लेकिन दोस्तों इसे अच्छी तरह से चेक किया जाता है तभी जाके आप अच्छी तरह से रिपेयर कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ हमारे पास माइनस प्लस की दो तार निकली हुई है और बॉक्स की भी दो तार निकली हुई है। चलिए हम इसकी टेस्टिंग करते हैं और फिर इसकी हम रिपेयरिंग करने की तरीके आप सबको हम सिखाते हैं। तो सबसे पहले हम बैटरी के साथ कनेक्ट करेंगे। चलिए इसमें हम 12 वोल्ट की सप्लाई इसमें हम कनेक्शन करेंगे और बॉक्स की भी वायर भी हम जोड़ करके इसकी हम टेस्टिंग आप सबको करके दिखाते हैं। तो बैटरी के साथ कनेक्ट कर चुके हैं, बॉक्स की भी वायर भी हम जोड़ चुके हैं जो कि आप सब देख सकते हैं, और यहाँ पावर भी आ चुकी है और इसमें कोई भी साउंड अभी सुनाई नहीं दे रही है। यहाँ भी बॉक्स से कनेक्ट किया हुआ है और इसमें देख सकते हैं बॉक्स की जो वॉल्यूम होती है उसे भी हम कम ज़्यादा करके देखते हैं, फिर भी हमारी कोई भी साउंड सुनाई नहीं देती है। और यहाँ डिस्प्ले पर लाइट देख सकते हैं, एफएम मोड पर हम करके रखे हैं, फिर भी जो इसमें सरसरी सी आवाज़ आनी चाहिए वो भी नहीं आ रही है। तो चलिए हम फटाफट इस तरह की प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने की विधि बताते हैं आप सबको। हमारी छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, फुल वॉच कीजिए। अगर अच्छी लगे तो ही चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए हम इसे खोलते हैं और देख सकते हैं इसमें खोलने के बाद हमें दो आईसी इसमें देखने को मिला है और दोनों आईसी में दोस्तों बारीकी से एक एक करके चेक कर सकते हैं, जिसमें एक वायर हमारी लगी हुई है एक बॉक्स के साथ और दूसरी आईसी के साथ हमारी बॉक्स जुड़ी हुई नहीं है। लेकिन यहाँ से हम सोल्डरिंग को रिमूव नहीं करेंगे, हम जो है दूसरी आईसी के साथ हम एक बार जो है वायर को शॉर्ट करके देखेंगे। तो हम सीधे यहाँ बॉक्स की वायर को खोलेंगे और चलिए हम फिर से हम पावर लगा लेते हैं और यहाँ बॉक्स की दोनों वायर को हम खोलेंगे और दूसरा जो आईसी लगा हुआ है इसके साथ हम बॉक्स को शॉर्ट करके देखेंगे हमारी बॉक्स अगर बजती है या नहीं। तो देख सकते हैं इस आईसी के साथ भी हमारी बॉक्स अभी भी नहीं बज रही है। तो उम्मीद है दोस्तों ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इससे आप सबको बहुत ही कुछ सीख मिलेंगे, लेकिन स्किप नहीं कीजिएगा, फुल वॉच कीजिए। अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए। तो सबसे पहले आईसी को हम रिमूव करना है और चलिए हम इसमें दोनों आईसी ख़राब हो चुका है, एक आईसी को हम पहले लगा करके इसकी टेस्टिंग करते हैं। इसमें आईसी की ही प्रॉब्लम है जो भी है, और आईसी लगाने से ही हमारी जो साउंड की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सकती है। तो यहाँ आईसी को हम सोल्डरिंग पंप के ज़रिए इसे हम बाहर निकाल लेंगे और इसकी जगह हम नया दूसरा आईसी लगा करके चेक करके आप सबको हम दिखाते हैं। चलिए हम फटाफट इसकी हम आईसी को रिमूव कर लेते हैं। तो यहाँ हम जो है आईसी को रिमूव कर चुके हैं। अब चलिए हम यहाँ हम दूसरा एक आईसी को कनेक्ट करके इसकी टेस्टिंग करने वाले हैं। तो आईसी की जो लगाने का तरीका है वो भी आप सब देख लीजिएगा अच्छी तरह से। अगर आईसी उल्टा लग जाती है तो उस रीजन में भी जो बॉक्स होती है वो आपकी बजने वाली नहीं है, वो बजेगी नहीं। तो देख सकते हैं जो साइड लगा हुआ है इस साइड से हम बाहर की ओर नंबर को करना है और अंदर की ओर इस तरह रखना है, ठीक है। तो इस तरह से हमारी सेट हो चुकी है। चलिए इसकी अब सोल्डरिंग कर लेते हैं और इसमें फिर से हम दोबारा पावर दे करके आप सबको हम इसमें टेस्ट करके दिखाएंगे ये जो साउंड की प्रॉब्लम थी दोस्तों ये सॉल्व होती है या नहीं, हमें इसे चेक करना है। चलिए हम फटाफट इसकी हम सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो हमें अच्छी तरह से ध्यान रखना है, सोल्डरिंग जो है दोस्तों ये एक दूसरे आईसी के साथ शॉर्ट नहीं होनी चाहिए। एक एक सिरा को अच्छी तरह से आप देख लीजिएगा, जैसे एक एक सोल्डरिंग जो एक एक पिन पर सोल्डरिंग होनी चाहिए। अगर एक दूसरे के साथ कनेक्शन जो है दोस्तों शॉर्ट हो जाने से आईसी आपकी ख़राब हो सकती है, साउंड भी नहीं आ सकती है। ये ध्यान में रखते हुए आईसी को लगाना है और इस तरह से प्रेस करके लगा लेना है। और दोबारा चलिए हम इसमें पावर लगा करके आप सबको हम चेक करके दिखाते हैं। इसकी जो पावर कनेक्शन थी ये पिन से उखड़ी हुई थी, इसे भी हम सॉल्ड कर लेते हैं। तो इस तरह से सोल्डिंग हो चुकी है हमारी कंप्लीट। अब चलिए हम जैसे बैटरी के साथ कनेक्शन करते हैं और देखते हैं इसकी
इसमें पावर और साउंड आई है या नहीं। तो चलिए हम इसमें पावर दे चुके हैं, देखते हैं। फिर से मैथम में कनेक्ट करके देखते हैं। तो देख सकते हैं ये 40-44 का जो एम्पलीफायर है ये बिल्कुल सही हो चुका है और आप सब देख सकते हैं पूरी अच्छी तरह से ये वर्क भी कर रही है। तो ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन है। वीडियो अगर आप सभी को अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे मेहनत के बाद वीडियो आप सबके पास पहुंचती। थैंक यू सो मच।